इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Redmi Y2 के अंदर अगर आपको रिंगटोन की प्रॉब्लम आती है, यानी कि रिंगटोन आपकी नहीं चल पाती है, रिंगटोन में कोई और प्रॉब्लम आ जाती है, तो उस प्रॉब्लम को कैसे हम सोल्व कर सकते हैं ये मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो वीडियो को आप जो है पूरा देखिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। इसके लिए सबसे पहले आपको करना क्या होगा कि अपने फ़ोन को रीसेट कर लेना होगा, यानी कि बंद करके खोल लेना होगा, रिबूट कर लेना होगा। जैसे आप अपने फ़ोन को रिबूट करेंगे तो शायद आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाए। अदरवाइज़ आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है तो सेटिंग्स में जाइएगा। सेटिंग्स में जाने के बाद अबाउट फ़ोन का ऑप्शन आपको दिखता है तो अबाउट फ़ोन में जाइए। अबाउट फ़ोन में जाने के बाद सिस्टम अपडेट दिखेंगे आपको, तो सिस्टम को अपडेट कर लीजिए, अपने फ़ोन को अपडेट कर लीजिए। जैसे आप अपने फ़ोन को अपडेट करके इंक्लूड करेंगे तो आपकी प्रॉब्लम जो है सोल्व हो जाएगी। अदरवाइज़ फिर भी आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं होती है तो फिर जाइएगा नीचे जाने के बाद यहाँ पर एडिशनल सेटिंग्स में जाइएगा और एडिशनल सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर बैकअप एंड रीसेट पर जाइए और यहाँ पर फैक्ट्री डेटा रीसेट कर दीजिए अपने फ़ोन को। जैसे आप फैक्ट्री डेटा रीसेट करेंगे तो यहाँ पर आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी। वैसे यहाँ पर अपने डेटा को रीसेट करेंगे तो आपका डेटा जो है यहाँ पर सारा डिलीट हो जाएगा और प्रॉब्लम आ सकती है, लेकिन आप बैकअप ले सकते हैं, बैकअप लेने के बाद मार सकते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। तो ये प्रोसेस है इसका। अगर यहाँ पर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। और ये जितना भी प्रोसेस हो हमारे Redmi Note 5 Pro में हुआ है, आप किसी भी Redmi के फ़ोन्स में प्रोसेस कर सकते हैं।